Welcome to Siddiqui Caterers' first pop-up, Bohemia by Karachi. बोहेमिया पाजी दरअसल कराची बॉय हैं। ये बात तो सिद्दीकी साहब को बोहेमिया पाजी के कॉन्सर्ट में जाकर पता चली और यहाँ हमने दिया गोलगप्पे को एक नया ट्विस्ट। रंग बिरंगे गोलगप्पे विद पाइनएप्पल एंड स्ट्रॉबेरी फ्लेवर। ये वो शहर है जहाँ मैं पैदा हुआ। आज इस स्टेज पे कोई स्टार नहीं, आज इस स्टेज पे इस शहर की मिट्टी है। तो 16 फरवरी को हुआ कुछ यूं कि कराची की सड़कों से शोहरत पाने वाले रैपर्स यंगस्टर्स ने लास्ट मिनट अपनी परफॉर्मेंस कैंसिल करके कराची वालों का दिल तोड़ दिया, क्योंकि उनकी लेगेसी के लिए वो महज एक शो था। लेकिन वहीं कराची की सड़कों पर अगवा होकर रहने वाला एक बच्चा जो कैलिफोर्निया गया और देसी हिप हॉप का बादशाह बन गया। वो बादशाह 16 फरवरी को पहली बार कराची आया और उसने कराची वालों का दिल जीत लिया। एंड बोहेमिया पाजी इमर्ज्ड एज अ ट्रू स्टार।